ख्वाहिश है मेरी न जाने कब पूरी होगी, उम्मीद है कि जब भी हो नूरी होगी। चाहती हूँ मैं जन्नत देखना, उस नज़ारे से अपनी आँखें सेकना। जाहिर है देखी तो कभी नहीं, पर उसके बारे में सुना बहुत है। कहते हैं जन्नत से खूबसूरत कुछ नहीं, इसके लिए तो मेरी माँ बहुत है। सुना है मैंने जन्नत में बहुत नूर है, तो क्या हुआ, नूरानी तो मेरी माँ भी ज़रूर हैं। किसी ने कहा सारी खुशियाँ जन्नत में मिलती हैं, लेकिन सारी कलियाँ तो मेरी माँ के होठों पर खिलती हैं। कहते हैं वहाँ सुकून बहुत है, सुकून के लिए तो माँ की गोद बहुत है। सुना है वहाँ का मौसम देखने लायक है, वहाँ की हवा मदहोश कर देने वाली गायक है। पर जब हवा का रुख बदल कर सब मौसमों को आंखों में भर कर माँ सामने आती है, तो क्यों उनको देखकर सब परेशानियाँ उड़ जाती हैं। लोग कहते हैं सबसे खुशनुमा जन्नत है, लेकिन जिसने माँ को देखा है हंसते हुए, असल में वो ही तो खुशकिस्मत है। क्यों हर चीज़ में माँ जन्नत से आगे है, ऐसा तो नहीं कि माँ से ही जुड़े जन्नत के धागे हैं। मैंने सोचा ऐसा क्या है जन्नत में, क्यों उसे देखने के लिए लोग मरते हैं। मैंने तो माँ को देखा है, वो कि जिसके आगे फरिश्ते भी सजदा करते हैं, जिसके पैरों में जन्नत है तो सोचो वो कितनी पाक होगी। जिसको ऊपर वाले ने ये मर्तबा दिया है, उसकी तो दुआएं भी पूरी बेबाक होंगी। जिसका दिल शबनम से नाजुक है, जिसके पास जन्नत की चाबुक है, जिसकी मोहब्बत कस्मों बादों से परे हो, जो आंखों में हजारों सागर भरे हो, उन्हें देखकर सब कुछ भूल जाती हूँ मैं। जब भी ओस गिरती है पलकों से, क्यों उन्हीं को बताती हूँ मैं। इतना सब होने पर भी माँ खुदगर्ज क्यों नहीं होती है, क्यों हर नमाज में वो मेरी बख्शीश के लिए रोती है। माँ जैसा प्यार कभी भी हासिल नहीं हो सकता, क्योंकि सारा प्यार माँ हम पर ही लुटा देती है। खुद से एक बूंद प्यार नहीं करती और हम पर सागर बरसा देती है। माँ ऐसा क्यों करती हो तुम, क्यों हमारी झोली खुशियों से भरती हो तुम। खुदा के बाद तुम्हारा ही तो नाम लेती हूँ मैं, तो फिर क्यों मेरी नज़रों में खुदा से आगे बढ़ती हो तुम। माँ ऐसा क्यों करती हो तुम। थैंक यू।